सभी यात्रीगण पुनः ध्यान दीजिए, यात्रा के दौरान कोई भी लवारिस बैग या वस्तु या व्यक्ति दिखाई देता है, प्रतीत होता है, उसे आप आरपीएफ के 139 नंबर या 12 नंबर का सूचना दे करके अवगत कराएं। सभी यात्रीगण पुनः ध्यान दीजिए, यात्रा के दौरान कोई भी लवारिस बैग या वस्तु या व्यक्ति दिखाई देता है, प्रतीत होता है, उसे आप आरपीएफ के 139 नंबर या 12 नंबर का सूचना दे करके अवगत कराएं।